ऐसा आप देख सकते हैं 80 का प्रोजेक्ट आ गया, मल्टी वाला एकदम ज़बरदस्त में। क्वालिटी चेक कर सकते हैं आप, फुल क्वालिटी है। चीज़ देखिए, चीज़ क्या चीज़ है। तो बाद में लोकल वाला आ गया, आप चेक कर सकते हैं। लोकल में SG प्रोजेक्टर, लोकल में है ये, लोकल में स्प्लेंडर वगैरह। ओरिजिनल में आपको यही मिलेगा, 80 ओरिजिनल प्रोजेक्टर चेक कर सकते हैं भाई।